अगर सर्दियों में खांसी या जमे हुए बलगम ने परेशान कर रखा है तो जरा ये आसान घरेलू उपाय आजमा कर देखो। एक नींबू लो और उसे 20 सेकंड तक गैस पर हल्का सा गर्म कर लो, फिर उसे बीच से काटो। उसका रस एक चम्मच में निकालो और उसमें थोड़ा सा अदरक का रस, आधा चम्मच शहद और एक चुटकी काला नमक मिलाकर चाट लो। ये छोटा सा रहस्यमयी मिश्रण आपके शरीर में म्यूकोलिटिक एक्शन शुरू कर देता है, जिससे छाती और गले में जमी पुरानी से पुरानी बलगम ढीली होकर बाहर निकल जाती है और खांसी से तुरंत राहत मिलती है। सर्दियों में ये उपाय हर घर के काम का है, इसलिए इस वीडियो को शेयर जरूर करना ताकि औरों को भी इसका फायदा मिल सके, क्योंकि कभी कभी राहत किसी दवा से नहीं, एक नींबू से भी मिल जाती है।